नमस्कार, मैं गुड्डा ढिमोले आज आपका फिर स्वागत करता हूं मेरे चैनल में। दोस्तों, आज मैं रास्ते पर खड़ा हूं और रास्ते पर इसलिए खड़ा हूं क्योंकि मैं कहीं की यात्रा कर रहा हूं। यात्रा कहाँ की कर रहा हूं कि आज कुछ अलग डिफरेंट कुछ खाने की इच्छा हुई। आज घर में खाना खाने का मन नहीं हो रहा था, तो बहुत दूर घर से कम 80 किलोमीटर दूर एक बढ़िया पराठे दाल मिलते हैं, ढाबा है, तो वहाँ जा रहा हूँ मैं बाई रोड, घर से 80 किलोमीटर सिर्फ दाल और पराठे खाने के लिए। तो आप मेरे साथ बने रहिए, आपको दाल पराठे का टेस्ट कराता हूँ। हालांकि मेरा बचपन वहीं बीता है, वहीं मैंने बचपन में बहुत खाए हैं, पर कई सालों से वो टेस्ट मेरे मुंह में आ नहीं रहा था, तो एकदम से आज इच्छा हुई कि मैं चलूँ। तो मैं जा रहा हूँ पिपरिया में नन्नू महाराज के ढाबे पर दाल पराठे खाने। तो आप मेरे साथ बने रहिए और हम महाराज के ढाबे पर चलकर दाल पराठे का टेस्ट लेंगे और उसके बाद रास्ते में जो कुछ अच्छा मिलता है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो आप इस पूरी यात्रा में मेरे साथ बने रहिए। तो चलिए चलते हैं हम पराठे खाने के लिए। चलिए। हाँ दोस्तों, एक ख़ास जानकारी मैं ये दे दूं आपको स्टेट हाईवे 22 की। ये सामने देखिए आप, तवा नदी आ गई, तवा का ब्रिज आ गया। आपके जनरल नॉलेज के लिए एक बात बता दूँ कि मध्य प्रदेश में सबसे लंबा ब्रिज है, 2 किलोमीटर लंबा ब्रिज है ये। 1 किलोमीटर 900 कुछ मीटर का ब्रिज है, राउंड फिगर में इसको 2 किलोमीटर का ब्रिज ही है ये। तो आप ये ब्रिज देखिए और तवा का पार्ट देखिए पूरा चौड़ा। और इधर से क्या है, ऑल एमपी में रेत की सप्लाई है। इसको पीले सोने की खदान बोलते हैं। पीला सोना माने रेत, सोना भी पीला होता है, लेकिन यहाँ पे इतनी प्रचुर मात्रा में खनिज है, रेत है, कि इसको पीले सोने की खदान भी कहते हैं। ये ब्रिज बहुत लंबा है और मध्य प्रदेश का सबसे लंबा ब्रिज है ये। इतना लंबा ब्रिज पूरे एमपी में नहीं है, कहीं किसी नदी पर नहीं बना। तो ये एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है जो किसी को नहीं मालूम उनके लिए, और जो स्थानीय लोग हैं वो तो जानते ही हैं। तो अब एक रास्ते में मैंने कहा था ना कोई अच्छी चीज़ मिलेगी तो बताऊंगा। तो ये आ गया हमें गांव सेमरी हरचंद बोलते हैं इसको। और यहाँ पर एक कचौरी वाले हैं जो कम से कम नहीं तो 80 साल से दुकान है उनकी, तीसरी चौथी पीढ़ी दुकान चला रही है, धन्ना महाराज की। तो उनके पुत्रों का ये दावा है कि यहाँ से जब भी कोई फिल्म शूटिंग यूनिट निकलती है तो बड़े बड़े हीरो लोग उनके यहाँ की कचौरी खाने के लिए रुकते हैं। नाम भी गिनाते हैं वो, आशुतोष राणा जी का नाम बताते हैं, क्योंकि ये सब शूटिंग के लिए पचमढ़ी जाते हैं तो रोड यही पड़ता है। तो इतने बड़े बड़े स्टार जहाँ कचौरी खाते हैं वो जगह भी हम देख लें और एक कचौरी हम भी खा लें और आपको भी बता दें कि कैसी है। पूरी देशज पद्धति से निर्माण हो रहा है वो कचौरियों का। ना गैस है, ना भट्टी है, ना चूल्हा है, ना कुछ है, सिर्फ लकड़ी की पुरानी वाली भट्टी है और उसी पे पूरा प्रोडक्शन है। बड़ी देशज टाइप की दुकान है। तो चलिए चल के देख लेते हैं कचौरी का स्वाद। ठीक है, हम खड़े हैं सेमरी में प्रसिद्ध कचौरियों की दुकान श्री मोहन दादा की दुकान पर। और ये धन्ना महाराज कचौरी वाले, और ये मोहन भैया हैं और चौथी पीढ़ी दुकान चला रही है। और इस रोड से जितने वीवीवीआईपी लोग निकलते हैं, चाहे वो फिल्म स्टार हों चाहे वो ऑफिसर्स हों, इनकी कचौड़ियों का टेस्ट लिए बिना नहीं जाते। सही बात है ये, सही बात है ये। मैं तो पहचानता नहीं, परंतु ग्राहकों की सेवा करता हूँ। हाँ, मुझे सारे ग्राहक है ना, हाँ, सामान दिखते हैं, उनमें कोई भेदभाव की नहीं। ये तो आपका बड़प्पन है। बाकी ये है कि आपका टेस्ट बहुत बढ़िया, बिल्कुल देसी पद्धति की कचौरियाँ हैं। मैं कभी भी आज तक शुद्ध सामान बनाया। ये देखें, शुद्ध कचौरियाँ, शुद्ध टेस्ट। मैंने कभी ग्राहकों के साथ बेईमानी से दुकानदारी नहीं की, धोखाधड़ी से नहीं भेजा। तो ये है इनका हाँ, सरलता और सहजता का स्वभाव। और मैं तो कुछ कमा भी नहीं पाया, अपनी समझो कि स्थिति नहीं बदल पाए इतने सालों में भी। नाम तो कमा लिया, बस मैंने वही नाम कमाया, इतनी ये कमाया है बस। तो लोगों की विश्वास दिलों में ये कमा लिया। तो बहुत स्वादिष्ट कचौरियाँ विश्वास से ग्राहक आता है, बरकरार विश्वास रहना। जब भी अब आप लोग इस रोड से निकलें तो ये कचौरियों का टेस्ट जरूर करें। ठीक है, धन्यवाद।
मैं खड़ा हूँ प्रसिद्ध हनुमान मंदिर में, स्टेट हाईवे 22 पर। जैसे ही आप प्रवेश करेंगे पिपरिया शहर में अंदर जाने के लिए, तो बहुत पुराना मंदिर है हनुमान जी का, और इसका बड़ा महत्व है। हम लोग जब यहाँ पढ़ते थे, छोटे छोटे थे, तो साइकिल से कभी कभी स्कूल बंक करके यहाँ पर आ जाते थे हनुमान जी के दर्शन करने के लिए। दर्शन तो उस समय खैर बहाना होता था, मुख्य कारण तो स्कूल बंक करना होता था। तो हम जब आते थे, जब यहाँ बहुत मंदिर छोटा था, खपरेल का एक छोटा सा चबूतरा मढ़िया टाइप की बनी थी, लेकिन अब धीरे धीरे यहाँ पर बड़ा विकास हो रहा है। बहुत अच्छा लगा आज ये मंदिर देख के, दादा के दर्शन करके। तो आप लोग कभी भी इस रोड से गुजरें, पचमढ़ी जाएँ, पचमढ़ी से भोपाल जाएँ, तो इसको शोभापुर की मढ़िया के नाम से ये बजरंगबली का मंदिर बहुत प्रसिद्ध मंदिर है। यहाँ आकर दादा के दर्शन ज़रूर करें। और आप देखिए, मैं खड़ा हूँ नन्नू महाराज के ढाबे के सामने। ये पिपरिया का बहुत फेमस ढाबा है, और यहीं पर अब जो हम दाल पराठे का टेस्ट लेने वाले हैं। तो अब हम जो है आ गए हैं यहाँ पर, खड़े हैं। गाड़ियों की बाहर बहुत शोर हो रहा है, आवाज़ हो रही है। अभी हम अंदर चलते हैं और अंदर चलकर देखते हैं इनके दाल पराठे का टेस्ट क्या है। हाँ भैया नमस्कार, कहाँ है सेठ जी? सेठ आ रहे। क्या है स्पेशलिटी आपकी? दाल और पराठा है। तो दाल पराठा लगवाओ, और ज़रा किचन की विजिट कराओ, कैसे बनाते हो आप दाल पराठा। चलिए ये यहाँ देखते हैं काम अमित, और ये हमें दिखाएंगे दाल पराठा कैसे बनता है, और फिर हम उसका टेस्ट लेते हैं। चलिए। हाँ, तो अब मैं बैठ गया हूँ ढाबे पे, और अब मैं ऑर्डर करता हूँ। ये आ गए भैया, इनसे पूछते हैं क्या क्या है। क्या है भैया? चना मसाला, बैगन मसाला, सेव टमाटर। हमने सुना पराठा और दाल फेमस है, दाल फ्राई पराठा फेमस। तो दाल फ्राई और दाल तड़का और पराठा। दाल तड़का कितनी करो? एक दाल तड़का करो और 2 पराठे करो, और प्याज वगैरह लेके आओ, और फिर हम टेस्ट देखते हैं कैसा है। तो हमने ऑर्डर कर दिया है दाल तड़का और पराठे का, और हम टेस्ट करके बताएंगे कि वो कैसा है। ठीक है, ओके। ये देखिए दाल तड़का आ गई है, तो पराठा आ गया है। अब जो इसका स्वाद लिया जाएगा और आपको बताया जाएगा कि ये कैसा है। थोड़ी प्याज लाना है दोस्त, लाइव ऑफ कर लेंगे। ये दाल और ये पराठे जो यहाँ की फेमस डिश है। अब जो इसको तोड़ा जाए, ये और दाल में बोल लाजवाब चीज़ है यार। एक बार जो है यहाँ पर आके इसका स्वाद ज़रूर लें, और बहुत बढ़िया है। आप पराठे का साइज़ देखिए, ये साइज़ है, एक पराठा ही पर्याप्त है एक आदमी के लिए। ठीक है, तो हम पराठे का आनंद ले रहे हैं, आप भी लीजिए आनंद, और उसके बाद फिर क्या होता है वो हम आपको दिखाते हैं। तब तक के लिए हम एक ब्रेक लेंगे। तो ये 2 गिलास मसाला छाछ हमने बुलाया है, इसलिए बुलाया कि 2 के 2 मैं ही पीने वाला हूँ, क्योंकि ऑयली फूड ज़्यादा हो गया है। पराठा और दाल तड़का दोनों में ऑयल बहुत ज़्यादा है, तो कभी भी ऑयल वाला यदि भोजन करें तो छाछ ज़रूर पिएं। छाछ तो वैसे भी पीना ही चाहिए, हर व्यक्ति को पीना चाहिए, पेट के लिए अच्छा होता है। और ऑयली फूड लेते हैं तो छाछ ज़रूर पिएं, तो छाछ पी के देखते हैं।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। तो मैं ये चाय पीता हूँ। बहुत बढ़िया पराठे थे, बहुत बढ़िया दाल है, बहुत बढ़िया छाछ है। कभी इस आप ढाबे पे आएँ, इस रोड से निकलें पचमढ़ी जाएँ तो यहाँ ये आप पराठा दाल और छाछ, ये कॉम्बिनेशन ज़रूर ट्राई करें। ओके, अब मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलूँगा नई चीज़ों के साथ, नए स्ट्रीट फूड के साथ, नए ट्रैवल एवं टूरिज़्म के साथ, नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। गुड बाय, बाय बाय।